والصلاة والسلام وتحية والإكرام على سيد الأنبياء المرسلين وأشرف الأولين والآخرين سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا وطبيب قلوبنا مولانا ومقتدانا بالقاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الطائمة على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد والفرقانه الحميد وأصدق الصادقين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم ألم يجدك يتيما فآوى صلاة على محمد وعلى آله تمام تعریفیں اس ذات پروردگار کے لیے جو تمام عالمین کا رب ہے جو تمام مخلوقات کا خالق ہے جو ہم سب کا مالک ہے وہی ہے جو لائق حمد و ثنا ہے اسی کے قبضۂ قدرت میں ہم سب کی جان ہے اسی کے حکم سے ہم اس دنیا میں آئے ہیں اور اسی کے بلانے پر اس دنیا سے لوٹ کر چلے جائیں گے اور تمام درود و سلام اللہ کی ان مقدس ترین ہستیوں پر کہ جو فقط انسانوں کے لیے ہی نہیں بلکہ عالمین کے لیے شمع ہدایت بنا کر بھیجے گئے ہیں اور درود و سلام ہو اس محسن اسلام اور محسن انسانیت پر جس نے محمد پال کر زمانے کو دیا عظمت جناب ابو طالب پر مل کر باواز بلند صلوات پڑھ لیجیے اللہم صل علی محمد وآل محمد عزیزان محترم یہ جو ہفتہ آ رہا ہے اس میں جو ایک اہم ترین تاریخ ہے وہ 26
ربیع الاول کی تاریخ ہے، جو ایک مناسبت ہے، اسی مناسب وہ مناسبت ہے جناب حضرت ابو طالب علیہ الصلوۃ والسلام کی رحلت کی تاریخ۔ آپ کے حوالے سے آج کی گفتگو، اور لوگوں نے بڑا متنازع بنانے کی کوشش کی آپ کی شخصیت کو غیر شیعہ حضرات میں، آپ کے ایمان کو بہت زیادہ متنازع بنایا گیا، جس کا خود اہل سنت علماء نے بارہا اس بات کا جواب دیا، اور جناب ابو طالب کے ایمان پر بھی اچھی گفتگو کی ہے۔ عزیزان محترم، جناب ابو طالب جو کہ رسالت مآب کے دنیا میں تشریف آوری سے، جب رسالت مآب دنیا میں تشریف لائے اس سے 35 سال پہلے دنیا میں تشریف لائے تھے، جناب عبد المطلب کے یہ دو فرزند، ایک جناب عبداللہ اور ایک جناب ابو طالب، انتہائی جو ہے قابل ذکر شخصیات ہیں۔ جناب عبداللہ کہ جو رسالت مآب جب شکم مادر میں 6 ماہ کے تھے تو آپ کی رحلت ہو گئی، اور عالم یہ رہا کہ آپ کی والدہ ماجدہ جب آپ 6 سال کے ہوئے تو اس دنیا سے رخصت ہو گئی۔ جناب عبد المطلب جو آپ کے دادا تھے، آپ نے ذمہ داری لی، آپ کی پرورش کی، اور جب آپ 8 سال کے ہوئے تو جناب عبد المطلب کا بھی انتقال ہو گیا۔ یہ ذمہ داری چونکہ ایک انتہائی اہم ذمہ داری تھی، تو اپنے دوسری اولاد ہونے کے باوجود بھی جناب ابو طالب کو اپنے نزدیک جناب عبد المطلب نے بلایا اور کہا، اے میرے فرزند، تم جانتے ہو کہ میں محمد کو کتنا عزیز جانتا ہوں، محمد میرے لیے کتنا عزیز ہے، تو چونکہ میرا وقت آخر ہے میں تمہیں وصیت کرتا ہوں کہ میرے بعد محمد کا خیال رکھنا۔ جناب ابو طالب نے اس انداز میں رسالت مآب کا خیال رکھا کہ پروردگار نے ان کے فعل کو اپنا فعل قرار دیا۔ قرآن مجید میں جناب ابو طالب کے فعل کو اپنا فعل قرار دیا، الم یجد کا یتیمن فآبا، کہ جب ہم نے آپ کو یتیم پایا تو کیا کیا، آپ کی پرورش کی۔ عزیزان محترم، وہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو تمام عالمین کے لیے مربی تھے، پروردگار نے جناب ابو طالب کو ان کے لیے مربی بنایا۔ ایک عجیب بات ہے، جناب ابو طالب کے ایمان کے حوالے سے لوگ بات کرتے ہیں تو یہاں پر ایک سوال میں ان سے کرتا ہوں کہ حضرت موسیٰ نبی اللہ تھے، جناب موسیٰ کو جب اس صندوق میں رکھ کر ان کی ماں نے دریا کے حوالے کر دیا، اور وہ دریا کا پانی بہتا ہوا فرعون کے محل سے نزدیک گزرتا تھا، پھر اس کی زوجہ نے دیکھا، پھر وہاں سے اٹھا لیا، پورا ایک قصہ۔ چونکہ شیرخوار تھے، شیرخواری کا زمانہ تھا جناب موسیٰ کی، سب کو بلایا، جتنی بھی دائیاں تھیں ان کو، اور جتنی بھی ایسی خواتین جو رضائیت کے لیے جو ہے وہ اجارہ ہی آتی تھیں، یعنی کرائے کی پیسے لے کر، ہدیہ طے کر کے، پیسے طے کر کے دودھ پلانے آتی تھیں، سب کو بلایا، لیکن حضرت موسیٰ نے کسی کو بھی قبول نہیں کیا۔ عزیزان محترم، وجہ کیا تھی؟ کیونکہ ایک نبی اللہ کبھی کس کافر کے نہیں کھا پی سکتا۔ جب موسیٰ جیسا نبی جو کہ کلیم اللہ ہیں لیکن خاتم النبیین سے افضل نہیں ہیں، جو نبی محمد تمام نبیوں کے سردار ہیں، تو سمجھیے اس بات کو کہ موسیٰ جیسا نبی جب کسی کافرہ عورت کا دودھ نہیں پی سکتا تو محمد رسول اللہ کسی کافر کے گھر سے بڑا کیسے کھاتے رہے۔
जाने मोहतरम, जो लोग हजरत अबू तालिब के ईमान पर सवाल उठाते हैं उनसे पूछना चाहिए कि मूसा अफजल हैं या मोहम्मद रसूलुल्लाह अफजल हैं। यकीनन मोहम्मद रसूलुल्लाह अफजल हैं, तो उनका अफेल और अमल उनसे यकीनन जनाबे मूसा कह रहे हैं। लेकिन रिसालत मां नहीं आजी, ये हजरत अब्दुल मुत्तलिब के लिए रवायात में मिलता है कि दीन इब्राहिमी के बेहतरीन मुबल्लिग थे अपने ज़माने के। और ये जो हजरत अबू तालिब के हवाले से शकूक व शुबहात पैदा किए जाते हैं, इनसे ये बात कही जाए। अच्छा, हमारे यहाँ बास लोग, एक इल्मी नुक्ता है जो मैं आज आपको हदिया करने जा रहा हूँ, लेकिन मामला चूँकि हसास है लिहाजा इसको उसी तरह से ले लीजिए। हमारे यहाँ दलील के तौर पर जनाब अबू तालिब की क्या बात पेश की जाती है कि रिसालत माँ का निकाह पढ़ाया जनाब अबू तालिब ने बीबी खदीजा से। ये दलील के तौर पर हज़रत अबू तालिब के ईमान के हवाले से दलील के तौर पर बात पेश की जाती है। इल्मी नुक्ता है, इल्मी बात है, लिहाजा इसको इल्मी हद तक लीजिए। और वो ये कि अजीज़ान निकाह पढ़ाना, अक्द पढ़ाना, ये शरीयत में मुआमलात में से है, इबादात में से नहीं है। किस में से है? मुआमलात में से, ठीक है। और मुआमलात इंसान किसी काफिर भी इससे भी कर सकता है, कारोबार यानी मुआमलात में एक चीज़ तो नहीं आती ना, निकाह भी मुआमलात में आता है, तो कारोबार भी तो मुआमलात में आता है, बै खरीदो फरोख तमाम चीज़ें। तो मामलात यानी अगर कोई आपके सामने, अगर किसी के सामने आप ये बतौर दलील पे बात करें तो वो रद्द कर देगा। लिहाजा मैं आपकी खिदमत में ये बात एक बयान कर रहा हूँ ताकि बात वाजे हो जाए, नुक्ता वाजे हो जाए। क्योंकि निकाह पढ़ाना, अक्द पढ़ाना मामलात में से है शरीयत में, इबादात में से नहीं है। मामलात आप किसी काफिर से भी कर सकते हैं, हत्ता के अगर कोई काफिर सही तौर पर अरबी जानता हो। ये जो अलमुंजिद किताब है ना, इसका इसको जमा करने वाला कोई मुसलमान नहीं है। जो अरबी डिक्शनरी हमारे यहाँ पढ़ाई जाती है, हमारे यहाँ से मुराद मुसलमानों क्या, वो एक ईसाई शख्स है अलमुंजिद किताब जिसने जमा की, यानी अरबी डिक्शनरी की किताब, ठीक है। अब आइए, अगर कोई अरबी सही जानता है और वो कसदे इंशा भी करना जानता है तो वो निकाह पढ़ा सकता है, चाहे मुसलमान हो या काफिर। अब आपकी दलील तो रद्द हो गई। अगर आपके पास ये दलील है कि जनाब अबू तालिब के ईमान की, कि जनाब अबू तालिब तो निकाह ख्वाह, एहसानात हैं मुसलमानों पर और इस्लाम पर, लेकिन अल्लाह कभी किसी का एहसान नहीं रखता, अल्लाह कभी किसी का एहसान नहीं रखता, एहसान चुका देता है। कहा कि ए अबू तालिब, अबू तालिब ने क्या किया, परवरिश की, रिसालत माँ की और तशबी दी जनाब मूसा से रिसालत माँ को। तो अल्लाह ने कहा ए रसूल आप कह दीजिए कि मुझसे अली को वही निस्बत है जो हारून को मूसा से थी। अगर अबू तालिब ने तुझे मूसा करार दिया है तो मैं अबू तालिब के बेटे अली को हारून करार देता हूँ। सलावत पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद की अजमत पर। अज़ान मोहतरम, जनाब अबू तालिब, जो कि अबू तालिब आपकी कुनियत है, हाँ अरबों में ये दस्तूर है आज भी कि नाम से पुकारना ऐब समझा जाता है, बुरा समझा जाता है, तो वहां नाम से नहीं पुकारते, कुनियत से पुकारते हैं, ठीक है। नाम से मतलब अगर किसी को रुस्वा करना हो, किसी को बुरा कहना हो, तो या कोई मुसीबत में हो, कोई इस कदर इस हाल में इस परेशानी के आलम में हो, तो फिर उसको नाम से पुकारा जाता है, वल्ला उसको कुनिया से पुकारा जाता है। जो जनाब अबू तालिब के नामों में बहरहाल एक इख्तलाफ आया है, बाज़ ने अब्द मनाफ लिखा है और बाज़ ने इमरान लिखा है। बहरहाल दोनों नाम जो है वो इस्तेमाल होते हैं, अब्द मनाफ के तारीखी जो है शवाहिद वो ज़्यादा मिलते हैं इमरान के मुकाबले में। आपकी कुनियत अबू तालिब जो है,
आपकी कुनियत है अबू तालिब, क्योंकि आपके जो सबसे बड़े फर्जंद हैं उनका नाम था तालिब। इनका तज़किरा बहुत कम मिलता है, तो सोचा आज इनके ऊपर एक दो जुमले आपकी खिदमत में पेश करूं। जनाब तालिब, जिनके नाम पर जनाब अबू तालिब की कुनियत है, तारीखी मनाबे में इनका तज़किरा भी बहुत कम है। बस इतना मिलता है कि जनाब तालिब के जो जनाब अबू तालिब के बड़े फर्जंद थे, और जब बदर का सावो हुआ, मामला हुआ, जंग बदर हुई, तो इनको मक्के से बुलाया गया, और मक्के से बुलाने के बाद कुरैश के एक मुशरिक ने आप पर तंज किया, तो आप वापस पलट गए मक्के की तरफ। बाज ने कहा है मक्के की तरफ पलट गए, बाज ने कहा है आप कहां पलट गए, शाम की तरफ पलट गए, ठीक है। और साथ में ही ये रिज पढ़ते हुए गए कि परवरदिगार मुसलमानों के लश्कर को कुरैश के लश्कर पर गलबा अता करे। ये जुमला आपका जुमला है जंगे बदर के मौके पर। और जब छठे इमाम इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम से आपके बारे में पूछा गया, तो आपने आपके ईमान और इस्लाम की ताईद की है। जब छठे इमाम इमाम जाफर सादिक ने ताईद कर दी, तो फिर हमें किसी की तस्दीक की जरूरत नहीं है। अज़ान मोहतरम, जो इनके बाद वाले फर्जन थे उनका नाम था अकील, ठीक है ना, जिनके तस्करा आप बारह सुनते हैं, और हाकिम शाम के दरबार में जाके वो समझ रहा था कि मैं इनको बुलाऊंगा, तोहफे दूंगा, फना करूंगा, तो ये मेरी फजीलतें बयान करेंगे। दरबार हाकिम शाम में भी इमाम अली अलैहिस्सलाम की फजीलतों को बयान किया। फिर जनाब अकील का तस्करा हम कहाँ सुनते हैं ज़्यादातर, जब अमीर कायनात मादर जनाब अबुल फजल अब्बास के इंतखाब के लिए अपने भाई को बुलाते हैं, तो किसको बुलाते हैं, जनाब अकील को बुलाते हैं। एक तस्करा हमें जनाब अकील का वहाँ मिलता है। फिर औलाद अकील का तस्करा बहुत ज़्यादा मिलता है करबला में और उसके अलावा। आपकी खिदमत में बयान करना ये मकसूद है कि आपकी औलादों में जो सबसे बड़े फर्जंद थे वो थे तालिब, जिनके नाम पर जनाब अबू तालिब की ये कुनियत पड़ी, यानी अबू तालिब। तालिब जो हैं ये 10 साल बड़े थे किन से, अकील से। अकील से 10 साल बड़े थे, और इमाम अली अलैहिस्सलाम से 30 साल बड़े थे। पहले बेटे जनाब अबू तालिब के तालिब थे, दूसरे अकील थे, तीसरे जाफर थे, और फिर इमाम अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम थे। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद। हजरत जाफर तैयार का तज़किरा आपने बारहा सुना कि उनके दोनों बाजू जो है वो शहीद हो गए, और परवरदिगार उनको दो पर अता करेगा जिससे वो जन्नत में परवास करेंगे। इमाम अली अलैहिस्सलाम कि हमारी सांस सांस नहीं अगर अली का जिक्र ना हो। इनका तज़किरा हर आम व ख़ास के ज़बान पर रहता है। उसके अलावा आपकी दो और बाज ने 3 बेटियों का भी तज़किरा किया है। अज़ान मोहतरम, बयान करना मकसूद ये है कि आले अबू तालिब में तमाम के तमाम बशमूल जनाब अबू तालिब मुसलमान थे, अहले ईमान में से थे, महाफिज़ नबी व महाफिज़ दीन नबी थे। और आप अंदाज़ा लगाइए कि जनाब अबू तालिब की ज़िंदगी किस चीज़ में गुजर गई, रिसालत माब की हिफाजत में गुजर गई। और आलम यह था जनाब अबू तालिब का कि इस कदर अपने भतीजे की ज़िंदगी के लिए फिक्रमंद रहा करते थे कि जब अगर कहीं से घर रात में जब सोते थे तो अपने हर मर्तबा अपने एक बेटे को उनकी जगह पर सुलाते थे कि अगर कोई हमला कर दे तो मेरा बेटा कुर्बान हो जाए, लेकिन मेरा यह भतीजा ये बच जाए। ये जनाब अबू तालिब की यानी मोहब्बत का आलम था। यानी अब ये देखिए कि जनाब अबू तालिब के फेल को परवरदिगार अपना फेल करार दे रहा है, तो किस कदर खिदमात होंगी।
कि जिस तरह से ज़ैनब कुबरा ने, आप देखिए इमाम हुसैन अली मकाम की शहादत के बाद बहुत से मौके आए कि दुश्मनान इस्लाम ने चाहा कि इमाम ज़ैनुल आबिदीन को कत्ल कर दें, लेकिन हर दफा महाफिजाए शरीयत और महाफिजाए इमामत दरमियान में शरीकतुल हुसैन आ गई कि मुझे कत्ल कर दो, मेरे भतीजे को कत्ल ना करो। ये कहां से आई है? ये खून का असर था अज़ीज़ान, कि जिसके दादा महाफिज नबूवत हैं तो उसकी बेटी महाफिज विलायत व इमामत है। ये खून का असर है, और इसीलिए वो जो मुहावरा कहते हैं कि असल से खता नहीं कम नसल से वफा नहीं। जनाब अबू तालिब के ईमान पर आप बात करते हैं कि जिनकी जिंदगी हिफाजत रिसालत में, हिफाजत मोहम्मद मुस्तफ़ा में गुजर गई, अब उनके वो उनको यानी जेर बहस क्यों नहीं लाते कि आप जिनको खलीफतुल मुस्लिमीन कहते हैं और जिनके आबाओ अजदाद का जमाना कुफर के जमाने में, हद खुद उनकी जमाना कुफर का जमाना गुजरा, उनके बारे में गुफ्तगू नहीं करते। यजीद को अपना खलीफा कहते हैं, यजीद को अपना खलीफा कहते हैं मुसलमान, और सवाल ये कर तुमसे ये है कि जनाब अबू तालिब के ऊपर तो तुम बहस करते हो, यजीद के अजदाद के ऊपर बात नहीं करते हो, उसको अपना खलीफातुल मुस्लिमीन मान लेते हो। यानी समझ से वाला दर है। मसला क्या है? मसला वही है कि जिसकी वजह से 11 आइमा की शहादत हुई, 11 मासूमीन की, हत्ता के बाशमूल बीबी सैयदा और 11वें इमाम इमाम हसन अस्करी अलैहि सलातो व सलाम, उनके ऊपर जब उनकी शहादत का सबब क्या बनी? क्योंकि वो मुदाफे कौन थे? विलायत अली इब्न अबी तालिब थे, महाफिज शरीयत थे, लिहाजा अली अलैहि सलाम की विलायत की बिना पर सबको शहीद किया गया। और ये ही हजरत अबू तालिब अलैहि सलातो व सलाम का भी की वजह बनी उनको तन्हा कर देने की और उनको ना मानने की, उनसे अकीदत ना रखने की, कि वो किसके बाबा हैं? अली इब्न अबी तालिब के बाबा हैं। अज़ान मोहतरम, मुसलमानों को इंसाफ से काम लेना चाहिए। देखिए जब किसी का हक सल्ब करेंगे ना तो फिर जालिम बादशाह और हुक्मरान खुदा आप पर मुसल्लत कर देगा, और यही हुआ इस्लाम के साथ। अवाइल इस्लाम से ये होता आ रहा है और आज भी हो रहा है कि जो हकदार था उसके हक को छीन लिया गया, तो हकदार था उसके हक को छीना गया। नतीजा क्या हुआ? हर दौर में जालिम हुक्मरानों ने मुसलमानों पे बादशाहत की है और आज भी कुर्सी की जंग है, आज भी एक दूसरे को मार देते हैं, मरवा देते हैं, कत्ल कर देते हैं, एक दूसरे के खिलाफ प्रोपेगेंडा करते हैं। वजह क्या है? फकत यह हुकूमत हमें मिल जाए। जब ऐसी हुकूमत मिलेगी तो फिर हुक्मरान क्या करेंगे? अज़ान मोहतरम, इसीलिए अल्लाह ने एक कायदा रखा है कुरान में, और वो कायदा क्या है कि जो कौम अपनी हालत को बदलने के बारे में गौर व फिक्र नहीं करती, परवरदिगार भी उसकी हालत को नहीं बदलता। हम ये सोचें महंगाई कहाँ जा रही है, कुव्वत खरीद से बाहर हो गई हैं चीज़ें, लेकिन हुक्मरानों के यानी हुक्मरानों को ख्याल तक नहीं है इस बात का। आलम क्या है? यानी एक गरीब आदमी जिसकी 15-20 हज़ार रुपये आमदनी हो, वो घर कैसे चला रहा है? अज़ीज़ाने मोहतरम, हम जज्बात में आकर अपनी तरजीहात पर किसी को भी वोट देकर ले आते हैं। हमें तरजीहात में ये देखना चाहिए कि कौन आले मोहम्मद का चाहने वाला है, कौन है जो मजलूम परस्त है, कौन है जो दीन परस्त है, कौन है जो दीनदार है, कौन है जो इस बात का हक रखता है कि वोट के जरिए से हम उसकी तायद करें। जो वोट डालता है ना, यानी उसकी तायद कर रहा है, रोजे महशर उसके साथ खड़ा होगा, ये बात याद रखिए। जो भी जिसको वोट डालेगा रोजे महशर, क्योंकि वो अपने इस अमल से उसकी तायद कर रहा है,
तो रोजे माशर उसके साथ खड़ा होगा, और जो कुछ वो अंजाम दे रहा है अगर उसके खिलाफ आवाज हक को बुलंद नहीं किया तो वो उसके साथ महशूर होगा, चूंकि उसने उसकी ताईद की है, जुल्म में उसका साथ दिया है। हम लोग अपने जाती मफादात की बिना पर, कोई चौधरी तो कोई वडेरा तो कोई सरदार, अपने जाती मफादात की बिना पर क्या करते हैं, अपनी पूरी पूरी कौम को इस आग में झोंक देते हैं और कहते हैं भाई तुम्हें तो फलाने को ही वोट दे लेना। नतीजा क्या होता है, जालिम हुक्मरान मुसल्लत हो जाते हैं। अभी आप देखिए जितने भी मोटरसाइकिल पर आने वाले नमाजी हैं उनके लिए कितनी मुश्किलात हैं, गली गली में गटर का पानी उबल रहा है, कोई परवाह नहीं है, कोई रोड सलामत नहीं है शहर की, हुकूमत नाम की इंतजामिया नाम की कोई चीज नहीं है, कोई बोलने वाला नहीं है, कोई बोलता है तो उसको या तो डरा धमका के चुप करा दिया जाता है या पैसे खिला के चुप करा दिया जाता है। ऐसा नहीं मोहतरम, लिहाजा जो इस जुल्म में शरीक होगा वो रोजे महशर उन्हीं के साथ मशहूर होगा। लिहाजा ये महंगाई का तूफान है, गरीब आदमी तो गरीब आदमी, जो मुतवस्सित तबका था उसकी भी हालत गैर हो चुकी है, किसी भी चीज के नर्फ जो है वो अपनी जगह पर नहीं है। एक देख एक दिन जाओ एक चीज की कीमत कुछ होती है, दूसरे दिन जाओ दूसरी चीज की कीमत कुछ होती है। ये लोग जो नारा बुलंद करते हैं कि हम आपकी मदद करेंगे फिर आकर आप पर जुल्म करते हैं, ये कौन है? कलिमतुल हक मुरादुल बातिल, जिन्होंने नारा लगाया बनी अब्बास ने, और फिर किरदार क्या था कि इमाम नासुम ने फरमाया कि इन्होंने बनी उमैया से हमसे ज्यादा हम पर जुल्म किए। ये दस्तूर है अजीजान, कभी भी कोई आकर आपसे हमदर्दी या ताईद या तस्दीक नहीं लेगा ये कहकर कि जनाब मैं तो नहीं मानता हूं आपको, मैं तो जुल्म करूंगा आके आप पर, आप देंगे मुझे वोट? वो हमेशा आपको सुनहरे बाग दिखाएगा, और वही हो रहा है। यानी इस वक्त हालत ये है, सीएनजी की कीमत कहां जा रही है, पेट्रोल की कीमत कहां जा रही है? कहा जाता है जनाब आलमी मंडियों में कीमतें बढ़ रही हैं लिहाजा हम कीमतें बढ़ा रहे हैं। जब आलमी मंडी में तेल की कीमत कम हो रही थी तब आपके पास ये बहाना था कि हमारी मजबूरी है, हम नर्क इसलिए कम नहीं कर सकते, कीमत इसलिए नहीं कर सकते क्योंकि हम मखरूज हैं। आपकी अय्याशियों ने पूरी कौम को मखरूज कर दिया, चाहे ये हुकूमत हो या साबका हुकूमत है। अज़ान मोहतरम, लिहाजा इस बात को ध्यान रखिए। यानी हम यानी अजीब है, ताज्जुब होता है। आप यकीन जानिए कि यहां से मसलन किसी भी जगह का सफर जिसका डिस्टेंस बनता है, टाइम ड्यूरेशन अगर मसलन आप उसका 10 मिनट बनता है तो आपको 1 घंटा लग रहा है, मसलन वहां पहुंचने में आधा घंटा लग रहा है। क्यों? रोड टूटे हुए, कोई निजाम नहीं है, गटर बह रहे। नमाजी बेचारा मस्जिद आने के लिए वजू करके निकलता है, मस्जिद पहुंचने से पहले वो 10 दफा नजिस हो चुका होता है। क्या हुआ, कभी किसी ने गटर का पानी उड़ा दिया, किसी ने नजिस पानी उड़ा दिया? हर गली कूचे में गटर बह रहे हैं, कोई पूछने वाला ही नहीं है। यहाँ आके बेचारे परेशान होकर अपने कपड़े पाक कर रहे होते हैं, पैर पाक कर रहे होते हैं। वजह क्या है, क्यों हम इस निजाम के नीचे जिंदगी गुजारने पर मजबूर हैं? वजह वही एक है कि अगर अली का हक सल्ब ना होता, उस वक्त का मुसलमान अगर हजरत अली अलैहिस्सलाम के हक में आवाज बुलंद करता तो आज ये जुल्म कभी नहीं होता। सलावात पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद। अज़ान मोहतरम, जनाब अबू तालिब की जो खिदमात हैं वो रिसालत माब की दुनिया में आने से पहले की भी हैं। ऐसा नहीं है कि रिसालत माब की दुनिया में आने के बाद आपके खिदमात थी, रिसालत माब से पहले भी आपकी। आप वो अफराद जो बैतुल्लाह की ज्यारत के लिए आते थे उनको क्या करते थे, पानी पिलाया करते थे, सक्का थे, उनकी मेजबानी किया करते थे। और सखावत का ये आलम था कि जब आपकी तरफ से दावत का ऐलान हुआ करता था तो बनी हाशिम कबीले समेत जितने भी अरब कबीले जो वहां मुकीम थे कोई भी किसी को दावत पर नहीं बुलाता था कि आज अबू तालिब के घर की दावत है। अज़ान मोहतरम, वो अबू तालिब के जो बड़ी जायदाद उनके पास थी, जमीन थी, मसलन
माल मवेशी थे वो सब राह खुदा में नुसरत खातिमुन नबीयीन में क्या हो गए, ख़त्म हो गए। और एक वक्त वो आया कि सूखी घास और पानी पर गुजारा करने लगे। ऐसे इंसान के साथ इस तरह का अकीदा रखना कितनी बड़ी ज़्यादती है। हाँ, यानी जो मोहसिन इस्लाम है उसको आपने फरामोश कर दिया और जो खाइन इस्लाम हैं उनको आप जो है अपने सीने से लगा के रखते हैं, जिन्होंने खयानत की इस्लाम के मामले में, जो रसूलल्लाह ने आप आपको दिया आपने उसको लेने से इनकार कर दिया, और रसूलल्लाह ने जब आपसे कुछ मांगा तो आपने देने से इनकार कर दिया, तो आप तो खाइन इस्लाम हुए। और सवाल करते हैं, एतराज करते हैं जनाब अबू तालिब के ईमान के हवाले से। अजीब बात है अजीब साहब, वजह क्या है? वजह फकत वही है जो मैंने आपकी खिदमत में की, हजरत अली अलैहिस्सलाम से दुश्मनी। चाहे सैयदा सलामुल्लाह अलैहा का पहलू शहीद हुआ हो या उनकी शहादत हो, अल्लाहुम्मा सल्ली अला, आप सैयदा कौनैन के साथ जो जुल्म हुआ सबब क्या है? अली की दुश्मनी। इमाम हसन को जो शहीद किया गया सबब क्या? अली की दुश्मनी। खुद इमाम अली अलैहिस्सलाम को शहीद किया गया, अली से दुश्मनी। इमाम हुसैन को शहीद किया गया, वजह सबब क्या है? अली से दुश्मनी। जब पूछा मुझे भला क्यों शहीद कर रहे हो, तो जवाब में क्या कहा? आपके बाबा ने हमारे अबाउजदाद को कत्ल किया। यजीद मलऊन ने क्या जुमला अदा किया था शाम के बाद दरबार में कि आज मैंने बद्र के शहदा का बदला ले लिया। आप इसको खलीफतुल मुस्लिमीन मानते हैं? आज मुसलमानों में से बाज़ ऐसे हैं जो इनको इसको अपना खलीफा जानते हैं, खलीफा मानते हैं, उलिल अम्र मानते हैं। खुदा की लानत हो यजीद पलीद पर के जिसने नवासे रसूल को कत्ल कर दिया। ऐसा नहीं मोहतरम, नवासे रसूल को कत्ल कर दे, रसूल जादियों को बेमकना चादर कर दे आपका खलीफा, तो फिर ये आपको मुबारक हो। हमारी तरफ से तो इसके हिस्से में हमेशा लानत ही रहेगी। अज़ान मोहतरम, ये मामला क्या था? ये मामला यही है अली की दुश्मनी का। चाहे इमाम ज़ैनुल आबिदीन की शहादत हो, इमाम मोहम्मद बाकिर की हो, हत्ता के 11वें इमाम, हत्ता के 12वें इमाम को जो गैबत कोबरा में जाना पड़ा उसका सबब भी यही अली की दुश्मनी था कि लोगों ने अली की दुश्मनी में औलाद अली को कत्ल किया, औलाद अली को परेशान किया, औलाद अली को खुशहाली से बेहाली में ले गए। जनाब अबू तालिब को ना मानना भी मुसलमान की बात नहीं है, वो नासबी है जो जनाब अबू तालिब के ईमान का मुनकर है, वो मुसलमान नहीं है, वो नासबी है। क्यों नासबी है? क्योंकि वो अबू तालिब जो कि मोहसिन इस्लाम है उनका इनकार सिर्फ इसलिए कर रहा है कि वो अली को दुश्मन जानता है। तो जो अली का दुश्मन है वो नासबी ही हो सकता है, मुसलमान नहीं हो सकता। सलावत पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم لك الحمد بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام رب الأرباب وإله كل معلوم وخالق كل مخلوق ووارث كل شيء ليس كمثله شيء وهو بكل شيء محيط أنت الله لا إله إلا أنت الأحد المتوحد الفرد المتفرد
وانت الله لا اله الا انت الكريم المتكرم العظيم والصلاه والسلام على محمد النبي الرحمه سيد المرسلين وعلي ابن ابي طالب سيد الوصيين وفاطمه الزهراء سيده النساء العالمين والحسن المجتبى حجة الله على الخلق أجمعين والحسين الشكيد المظلوم ووارث أمير المؤمنين وعلي بن الحسين زين العابدين ومحمد بن علي باقر علم الأولين والآخرين وجعفر بن محمد الصادق الصديق والمقتدي بأبائه الصالحين وموسى بن جعفر الكاظم من أولاد النبيين وعلي بن موسى الرضا من عدلات برة المتقين ومحمد بن علي الجواد ولي المؤمنين وعلي بن محمد السراج المنير إمام الخاشعين والحسن بن علي سيد الأوصياء المنتجبين والخلف القائم المنتظر الحجة بعد أبائه على خلقك المهدي عن نبي وارث علم الماضي من الوصيين الذي ببقاء بقية الدنيا بيمنه رزق الورى وبجوده ثبت الأرض والسماء وبيملأ الله الأرض قسطا وعدلا كما ملي ظلما ودورا وعجل لنا اللهم ذوره إنهم يرونك بعيدا ونراه قريبا برحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. اذن محترم جناب ابو طالب محسن اسلام کے حوالے سے گفتگو چل رہی تھی کیونکہ 26 ربیع الاول کو آپ کی وفات کی تاریخ ہے، لہذا بمعرفت ان کے دن کو منایا جائے. یقیناً آپ کی زندگی خدمت رسالت مآب میں گزری اور خدمت دین میں گزری، جیسا کہ میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا کہ دین ابراہیمی کے مبلغ تھے جناب عبد المطلب، اور ان کے بعد یہ سلسلہ ہدایت جو کہ ایک مبلغ کی حیثیت سے تھا وہ جناب ابو طالب کے کاندھوں پر یہ ذمہ داری آئی. اور جس طرح سے جناب ابو طالب کے لیے ملتا ہے، عبد المطلب کے لیے ملتا ہے کہ انہوں نے شراب نوشی کو اپنے اوپر حرام رکھا تھا، اسی چیز کا تذکرہ روایات اور تاریخ میں کس چیز کے حوالے سے ملتا ہے، جناب ابو طالب کے حوالے سے بھی ملتا ہے کہ شراب تو بہت بعد میں حرام ہوئی نا، حکم اس کے جو حرمت کا حکم ہے بعد میں، لیکن جناب عبد المطلب کے زمانے میں، حتیٰ کہ جناب ابو طالب کے زمانے میں بھی یہ دونوں شخصیات جو کہ مبلغ تھے دین ابراہیمی کے، انہوں نے اپنے یہ کس بات کو جانتے تھے، اس شراب کو حرام جانتے تھے. افسوس کی بات نہیں ہے کہ آج کا مسلمان مولا کائنات کے لیے اپنی کتاب میں لکھتا ہے لا تقربوا الصلاۃ والی جو قرآن کی آیت ہے کہ حالت نشہ میں جو، اور پھر حضرت علی کی توہین کرنا، یہ سب کن لوگوں کے کام ہیں؟ ناسبی لوگوں کے کام ہیں جو اپنے آبا و اجداد کے کرتوتوں کو چھپانے کے لیے حضرت علی کی توہین کرتے ہیں. اذان محترم، وجہ کیا ہے؟ وجہ کیا ہے؟ فقط اور فقط علی کی دشمنی. جس کے آبا و اجداد میں شرام حرام سجی جاتی ہو، اس کے بارے میں بھلا تم تصور بھی کیسے کر سکتے ہو؟ لیکن انسان سے علی کی دشمنی نے بہت کچھ کروایا. ایک جملہ مصائب کا ہے، لیکن میں ایک جملہ فقط یہ بات اس لیے بیان کر رہا ہوں تاکہ آپ دیکھیں جو میں اس بات کو کر رہا ہوں کہ علی کی دشمنی میں بہت کچھ کروایا لوگوں سے. تاریخ میں ملتا ہے کہ جب
एक शख्स खड़ा हुआ सईदे कौनैन पर जुल्म कर रहा था, तो उसने ख़त लिखा हाकिम शाम को कि एक मर्तबा मेरे दिल में सैदा के लिए रहम आ गया, मैंने अपने हाथ को रोका, लेकिन जू ही मुझे अली का ख्याल आया मैंने एक ज़ोरदार तमाचा सैदा के मुंह पे मारा। जानते हैं लोगों ने क्या कुछ किया है अली के दुश्मन ने। अज़ाने मोहतरम, खुदा की कसम, जनाब अबू तालिब हों या उनकी औलाद, वफाओं का सर चश्मा और मंबा है। ये तो शरीयत में है ना कि हम देखते हैं शरीयत में एक कानून है कि मक्तूल के लिए गवाही और हल्फ का सिलसिला, ये जनाब अबू तालिब ने राइज किया तो परवरदिगार को इतना पसंद आया कि शरीयत मोहम्मदी में इसको करार दिया। एक छोटा सा वाक़ा है जनाब अबू तालिब के हवाले से और वो बात करके वहीं बात करके बात मुकम्मल कर दूंगा। हम में से बाज लोग इस सोच के मालिक होते हैं कि मसलन हराम कमाई जो हम कमा के लाते हैं उसमें से कुछ राह खुदा में खर्च कर देते हैं तो वो पाक हो जाती है, यानी ब्लैक मनी को वाइट मनी कर लेते हैं। ऐसा नहीं होता है अजीज़ान, अगर होता है तो उसके असरात बिल्कुल मुख्तलिफ होते हैं। कभी भी चाहे पैसा हराम का हो या लूटा हुआ हो वो खुदा को कबूल नहीं है। जनाब अबू तालिब का ज़माना, जो लोग मक्के गए हैं वो जानते हैं कि पहाड़ों के दरमियान में है काबा, क़िबला यानी खाने काबा जो है पहाड़ों के दरमियान। इस कदर शदीद बारिश हुई कि खाने काबा की बाज़ जगह से दीवारें मुनहदिम हो गई। तो अब अरब कबाइल ने ये सोचा कि हम ये करते हैं कि इसको तामीर करते हैं। उन्होंने मटेरियल जो तो था उसका कंस्ट्रक्शन के लिए जो चीज़ें वो दरकार थी, जो कुछ मटेरियल था वो सब लेकर आए। जब लेकर आए तो क्या किया, अब काम शुरू करना था जिस दिन, तो जब सुबह बेदार हुए तो देखा कि उस मकाम पर एक अजदहा बहुत बड़ा आकर बैठा हुआ है। अब इन्होंने चाहा कि उसको मार दें, हर तरह का हथियार इस्तेमाल कर लिया, पूरी ताकत इस्तेमाल कर ली वो टस से मस ना हो। वे वहीं गए जहां मुश्किल के वक्त में जाते थे, मुश्किल कुशा के बाबा के पास। जनाब अबू तालिब के पास गए कि हाँ ए सरदार बनी हाशिम, आप चलिए हमारे साथ, ये मसला हुआ है कि हम चाहते हैं खाने काबा को तामीर करें और वहाँ पर ये अजदहा के बैठ गए। तो कहा ये बताओ कि जो साजो सामान तुम उसकी तामीर के लिए लाए हो उसमें कैसा पैसा शामिल किया गया है। उसने क्या मतलब, क्या उसमें हराम हलाल हर तरह का पैसा है। कहा उसमें तो हराम हलाल हर तरह का पैसा है। कहा नहीं, जो हराम है वो अलग कर दो, जो हलाल है वो अलग कर दो, हलाल पैसे से सामान खरीद के लाओ फिर खाने काबा की तामीर का इरादा करो। उन्होंने यही किया, वो सारा सामान ज़ाया कर दिया, फिर नए सिरे से कलेक्शन हुई, हराम माल को जमा किया छोड़ दिया गया, हलाल माल को जमा किया गया, उस हलाल माल से मटेरियल लेकर आए तो वो अजदहा वहाँ से हट गया। तो जनाब अबू तालिब ने कहा, देखिए मुबल्लिग है, जनाब अबू तालिब ने कहा कि देखो ए कुरैश, खुदा नहीं चाहता कि तुम्हारा माल हराम उसके घर में भी लगे। जो खुदा कुफार और कुरैश के हराम माल को नहीं चाहता कि वो मस्जिद में लगे, खाने खुदा में लगे, तो वो खुदा भला मुसलमानों से कैसे पसंद कर सकता है कि उनके हराम पैसे से, हराम कमाई से मस्जिद या इमामबरगाह को तामीर कराया जाए। लिहाजा अगर कोई ये सोचता है तो वो अपनी सोच की इस्लाह कर ले। सलावत पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद। अज़ीज़ान मोहतरम, जनाब अबू तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़िंदगी किस चीज़ में गुजरी, रिसालत माप से वफा करने में गुजरी। जनाब रिसालत माप से ऐसी वफा निभाई कि जमा ज़िंदगी का आखिरी लम्हात इंतहाई सख्त गुजरे। वो वक्त, वो शख्स के जो बनी हाशिम का सरदार हो, कि जिसकी दावत में हज़ारों लोग शामिल होते हों,
एक वक्त उस पर ऐसा आ जाए कि उसको पीने के लिए पानी और ग़िज़ा के तौर पे सूखी हुई घास नसीब हो। तसव्वुर कीजिए किस आलम ग़ुरबत से अबू तालिब ने ज़िंदगी गुजारी, लेकिन वफ़ा से हाथ नहीं फेरा, मुंह नहीं फेरा, वफ़ा निभाई जनाब अबू तालिब ने, यहाँ तक कि आपकी रहलत हो गई और रिसालत माब ने। खुदा की कसम, वाकई इंसान सोचता है तो दिल अजीब सा हो जाता है कि मोहसिन इंसान के लिए, मोहसिन इस्लाम के लिए किस कदर तोहमात लगाई जाती हैं। रिसालत माब ने उस साल को गम का साल करार दिया, आमुल हुज़्न, जिस साल जनाब अबू तालिब की रहलत हुई है और जनाब अब्दुल मुत्तलिब के पहलू में दफन कर दिया गया। मैं कहूँगा जनाब अबू तालिब, आपने बड़ी मुसीबतें उठाई लेकिन आप खुशनसीब थे कि अपने बाबा के पहलू में आपको दफन कर दिया गया। लेकिन आप आइए एक मरतबा देखिए सैयद कौन हैं कि जिनकी आज भी मदीने की गलियों में लोग कब्रों को तलाश करते हैं। इमाम अली अलैहि सलाम ने 40 कब्रें बनाई थी, सैयदा की वसीयत थी कि मेरी जनाजे में कोई शामिल ना हो। अरे अजीजान, कौन अबू तालिब हैं? वो अबू तालिब है कि जिसने ऐसी वफा निभाई कि आखिरी दम तक वफा निभाते रहे कि इनकी औलाद में एक ऐसा बावफा फर्जंद पैदा हुआ जिसे अब्बास कहते हैं, कि आखिरी वक्त तक अपने मौला को मौला कहता था, भाई नहीं कहता था। एक मरतबा आखिरी लम्हा थे, एक मरतबा जनाब इमाम हुसैन ने कहा है भैया अब्बास, सारी जिंदगी मौला मौला कहते रहे हो, अरे कब तो मुझे भाई कहकर पुकार दो। ये जुमला सुना, मौला अब्बास ने कहा, अरे मेरे मौला, मेरी माँ ने कहा था कि तुम मौला सादे। अजीजान, लेकिन अपने आप को कभी भी इनके बराबर नहीं समझना। अरे ये मौला जाते हैं, ये आका जाते हैं, तुम कनीज की औलाद। अजीजान मोहतरम, कौन कनीज जिसने कहा था जब घर में दाखिल हो रही थी कि ए बच्चों, मुझे अपनी माँ नहीं समझना, मैं फातिमा ज़हरा की कनीज बन के आई हूँ। हाँ दादारो, वो अब्बास, कहा मौला कैसे भला आपको भाई कह दूं? कहा कि अब्बास, जब कोई मरता है तो उसकी आखिरी तमन्ना को पूरा किया जाता है ना। कहा हाँ। कहा कि समझो हुसैन की आखिरी तमन्ना है कि तुम उसको भाई कह के कह पुकारो। अब ये सुनना था, एक मरतबा अब्बास लरसते हुए कहते हैं, हाय मेरा गरीब, हाय मेरा गरीब भाई हुसैन। हवा के दोष में आवाज जैनब के खेमे तक गई। जैनब ने कहा अब्बास, जरा मुझे भी बहन कह दो। अब्बास के बदन में लफ्ज आया, हाय मेरी गरीब उल वतन बहन। पालने वाले हमारे इस कली इस इबादत को अपनी बारगाह में कबूल फरमा, हाज़रीन नमाज की तमाम शरई हवाइज को अपनी बारगाह में कबूल फरमा। परवरदिगार, तुझे वास्ता मोहम्मद वाले मोहम्मद का, दुश्मनान इस्लाम दुश्मनान पाकिस्तान को निस्तो नाबूद फरमा, मकामात मुकद्दसा की हिफाजत फरमा। परवरदिगार, जितने भी बीमार हैं बेहक के इमाम सैयद सज्जाद, उन सबको सेहत सलामती के साथ सेहत कामला इनायत फरमा। जो बे औलाद हैं उनको औलाद कसीर सैयद सालिम इनायत फरमा। रब कायनात जो वास्ता मोहम्मद वाले मरने से पहले तमाम आइमा अलैहिम सलाम की ज़ियारत नसीब फरमा, मरने के बाद कब्र में इमाम हुसैन की ज़ियारत व शिफात नसीब फरमा, अपनी आखिरी हुज्जत के ज़ुहूर में ताजील फरमा, हमें इमाम के अदना तरीन गुलामों में शुमार फरमा। إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما